बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, जिन दोस्तों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, बराए मेहरबानी वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल आइकन बटन को दबा दें ताकि लेटेस्ट से लेटेस्ट वीडियो उन तक पहुंचती रहे। तो दोस्तों, आज मैं आपसे जो बात करने जा रहा हूं, चूँकि आगे सर्दियां आ रही हैं, इसके लिए हमें इस कॉम्बिनेशन की बहुत ज़्यादा ज़रूरत पेश आएगी। वो ये है कि आम तौर पे नज़ला, ज़ुकाम, छींकें वगैरह जो हैं वो शुरू हो जाती हैं। उसके लिए आपने चंद एक मेडिसिन स्टार्ट में देनी है और बाकी वो कॉम्बिनेशन इस्तेमाल करवाएं। इंशाअल्लाह लज़ीज़ 24 घंटे के अंदर अंदर आपका मरीज़ ठीक हो जाएगा। दोस्तों, आपने जो सबसे पहले मेडिसिन इस्तेमाल करनी है, नज़ला, ज़ुकाम, छींकें वगैरह आ रही हैं, गला ख़राब है, ट्यूबरक्लिनियम 1M। इसके बाद आप देखें आया कि मरीज़ को सर्द हवा तो नहीं लगी, सर्दी में कहीं तो नहीं गया, तो आपने एकोनाइट 1M में एक खुराक 1 घंटे के बाद इस्तेमाल करवा दें। इसके बाद मैं आपको कॉम्बिनेशन बताने लगा हूँ, उसमें 5 तरह की मेडिसिन डलेंगी। नंबर 1 एलियम सीपा 30 में, और दूसरी मेडिसिन है रोशिया 30 पोटेंसी में। तीसरी मेडिसिन है यूफ्रेजिया 30 में। चौथी मेडिसिन जो है वो सलीडागो 30 पोटेंसी में। और ऐसे ही पांचवी मेडिसिन जो है वो सबाडीला 30 पोटेंसी में। इन 5 का आप कॉम्बिनेशन तैयार कर लें और जो भी आपके पास नज़ला, ज़ुकाम, छींकों का कोई मरीज़ आता है तो 24 घंटे में इंशाअल्लाह ठीक हो जाएगा। तो ये सुबह, दोपहर, शाम 3 टाइम आप इस कॉम्बिनेशन को इस्तेमाल करें। तो दोस्तों, हमारी वीडियोस को देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। ओके जी, अल्लाह हाफिज़।